क्या आप खांसी से परेशान हैं? अगर है तो आयुर्वेद सार संग्रह शास्त्र द्वारा बताई गई अलादीवटी के सेवन से किसी भी प्रकार की खांसी से निजात पाई जा सकती है। इसे आसानी से घर पर भी बनाया जा सकता है। ये देखिए दोस्तों, अलादीवटी, छोटी इलायची, तेज पत्ता, दालचीनी प्रत्येक 6 मासा, पीपल 2 तोला, मिश्री, मुलेठी, पिंड खजूर, मुनक्का 4 तोला। प्रथम मुनक्का और पिंड खजूर को खूब महीन पीसकर उसमें अन्य दवाओं का कपड़ संचूर्ण मिलाकर सबको शहद में मिलाकर छोटे बेर के बराबर गोलियां बनाकर रख लें। पिंड खजूर और मुनक्का को बीज निकाल कर लें। मिश्री के स्थान पर दानेदार चीनी भी पीस कर मिला सकते हैं, अथवा दानेदार चीनी और शहद की चाशनी बनाकर उसमें पीसी हुई सब चीज़ों को मिलाकर मर्दन कर गोली बनाने से गोली खाने में सुविधा होती है एवं टिकाऊ भी अधिक बनती है। मात्रा और अनुपान: 1 से 4 गोली दिन भर में चूसें या दूध के साथ लें। गुण और उपयोग: इस गोली से सूखी खांसी, क्षय की खांसी यानी टीबी की खांसी, रक्तपित्त, मुंह से खून गिरना, बुखार, वमन यानी उल्टी, मूर्छा यानी बेहोशी, प्यास, जी घबराना, स्वर भेद, गले का बैठ जाना और पित्त विकारों में बहुत लाभ होता है। यह पित्त शामक और कफ दोष दूर करने वाली है। सूखी खांसी में कफ बैठकर छाती में चिपका हुआ रहता है, जिससे सांस लेने अथवा खांसी आने पर विशेष तकलीफ होती है। खांसी में कफ नहीं निकलने से छाती और सिर में दर्द करने लगता है। कभी कभी तो रक्त भी आना शुरू हो जाता है। ऐसी अवस्था में इस गोली से बहुत फायदा होता है। यह पित्त को समन कर कफ को पिघला करके बाहर निकाल देता है। इसके सेवन से एक तरह की तरी बनी रहती है, जिसकी वजह से खांसी नहीं आती। इस गोली को चूसने से ही विशेष लाभ होता है। तो दोस्तों, अलादीवटी के बारे में आयुर्वेद सार संग्रह में बताया गया है। ऐसी ही पावरफुल आयुर्वेद औषधि पाने के लिए लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करें।